ये है एक सुपर यूज़फुल गैजेट जो आपके पुराने धूल चाट रहे कीबोर्ड को भी एकदम चमकदार नया बना देगा। मात्र 99 रुपये का ये है एक अफोर्डेबल और बहुत ही यूज़फुल गैजेट। इसमें आपको 5 अलग अलग टूल्स मिलते हैं जो किसी भी कीबोर्ड की अच्छे से डीप क्लीनिंग करने के लिए काफ़ी हैं। पहले है ये ब्रश जो कुछ इस तरह कीबोर्ड से सारी धूल मिट्टी साफ कर देगा। दूसरा है ये बड़ा ही कमाल का की पुलर, इससे आप इजीली कीबोर्ड की कीज़ को रिमूव करके उनके अंदर तक क्लीन कर सकते हैं। फिर है ये नुकीला औजार जो कुछ इस तरह मुश्किल जगहों में पहुंचकर उनकी भी सफाई अच्छे से कर देगा। छोटा सा ब्रश और ये माइक्रोफाइबर क्लीनर टिप जिससे कोने कोने में क्लीनिंग की जा सकती है। मात्र 99 रुपये में ये है एक अफोर्डेबल, ड्यूरेबल, यूज़फुल और प्रैक्टिकल गैजेट जो आपको सस्ते में बढ़िया काम करके देगा।